नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं होममेड काढ़ा। ये कोल्ड और कफ़ के लिए बहुत अच्छा होता है और ये आप बच्चों को, अपने आप को या किसी को भी पिला सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। इसके लिए इसमें डलने वाली सामग्री ये आपको बहुत आसानी से मिल जाती है और आपके घर में ही होती है। मैं इसमें सबसे पहले लेती हूँ काला जीरा, काली मिर्च, इलायची, अजवाइन, मनस्का के फूल। ये मैंने काली मिर्च का पाउडर भी ले रखा है। पहले मैंने 1 कटोरी पानी लिया है। इसे मैं अच्छे से बॉईल कर लूँगी। जब ये थोड़ा हल्का हल्का गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे लौंग, ये मैं थोड़ा सा बना रही हूँ, आप इस हिसाब से बना लेंगे। ये मैंने इसमें डाला है 1 चुटकी मनस्का, अजवाइन, जीरा, 1 इलायची। इसे अब हम अच्छे से बॉईल होने देंगे। काली मिर्च, ये जैसे जैसे बॉईल होता जाएगा इसका रंग बदलता जाएगा। इसका एक बहुत ही अच्छा अपने आप का एक रंग आता जाएगा। जब ये अच्छे से बॉईल हो जाएगा तो हम लास्ट में डालेंगे चीनी, 1 चुटकी चीनी, क्योंकि ये काफ़ी कड़वा होता है। आप देखते जाएंगे कि कटोरे में भी निशान पड़ता जा रहा है। ये पानी जैसे जैसे कम होता जाएगा। 1 कटोरी पानी जब आधी कटोरी हो जाए तो आप गैस बंद कर दीजिएगा। इस मसाले को फेंकिएगा नहीं, इसे आप चाय में भी डाल के पी सकते हैं, बहुत अच्छा काढ़ा बनता है। और ये आपका काढ़ा बनके हो गया है तैयार। आप इसे जब भी पिलाना हो थोड़ा हल्का हल्का गर्म करके पिलाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। मैं जब भी थोड़ा बारिश होती है यहाँ हिमाचल में तो मैं अपने बच्चों को यही काढ़ा बनाकर पिलाती हूँ और ख़ुद भी पीती हूँ। और यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।